फ़ायदे, नुकसान, खाने का समय और तरीका। आज हम इस वीडियो में यही जानने वाले हैं, तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें। आयुर्वेद में च्यवनप्राश का बड़ा महत्व बताया गया है। ये एक ऐसी आयुर्वेदिक औषधि है जो बच्चे से लेकर बूढ़े तक सबको निरोगी रखती है। च्यवनप्राश के फ़ायदे। च्यवनप्राश इम्यूनिटी को बढ़ाए रखता है। च्यवनप्राश एक आयुर्वेदिक स्वास्थ्य टॉनिक है जो स्वास्थ्य को बनाए रखने और रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए उपयोगी है। ऋषि चरक के अनुसार च्यवनप्राश एक पूर्ण स्वास्थ्य सप्लीमेंट है जो बीमारियों से लड़ने और रोगों से बहुत मददगार है। जैसे कि पहले भी बताया है कि च्यवनप्राश की मुख्य सामग्री है आंवला, जिसमें विटामिन सी प्रचुर मात्रा में होता है और जो इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए सहायक है। च्यवनप्राश के लाभ। स्किन के लिए च्यवनप्राश आयुर्वेदिक चिकित्सा विज्ञान में एक बहुत ही अच्छी कायाकल्प करने वाली औषधि है। आजकल की इस भागदौड़ वाली ज़िंदगी में हर व्यक्ति तनाव और थकान से गुजरता है। आजकल लोग स्वस्थ रहने के लिए कई तरह के पूरक का उपयोग करते हैं ताकि शरीर से विषाक्त पदार्थों और दिमाग से तनाव को बाहर निकाला जा सके। च्यवनप्राश भोजन संबंधी आदतों, दूषित वातावरण और जंक फूड की वजह से होने वाली पोषण संबंधी विकारों को दूर कर पोषण की आवश्यकता को पूरी करता है। च्यवनप्राश खाने के लाभ। बढ़ती उम्र को रोकने के लिए च्यवनप्राश उम्र को कम करने वाली औषधि है जिससे बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो हमारी त्वचा को फ्री रेडिकल्स से होने वाले नुकसानों से बचाते हैं। ये कोशिकाओं में पोषक तत्वों को सुधारने का काम करते हैं। ये दिल को मजबूत बनाते हैं और दिमाग में ऑक्सीजन की पूर्ति करते हैं। इसमें मौजूद आंवले में विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है और ये एक अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है। इसलिए इसको नियमित रूप से खाने से चेहरे पर झुर्रियों और फाइन लाइंस की मात्रा कम हो जाती है। इसलिए अगर आप हमेशा खूबसूरत और जवान दिखना चाहते हैं तो च्यवनप्राश का भरपूर सेवन करें। च्यवनप्राश के गुण हैं हृदय के लिए फ़ायदेमंद। आजकल के खाने में कोलेस्ट्रॉल बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है जिससे दिल को नुकसान पहुंचता है और ऐसा देखा गया है कि आजकल युवकों में हृदय की बीमारी बहुत अधिक हो रही है। च्यवनप्राश में ऐसे जड़ी बूटियां पाई जाती हैं जो रक्त परिसंचरण ब्लड सर्कुलेशन को सही करती हैं और शरीर से गंदगी को बाहर निकालने में सहायक करती हैं। च्यवनप्राश हृदय की मांसपेशियों को शक्ति प्रदान करता है। ये दिल की धड़कन को भी नियंत्रित करता है। च्यवनप्राश का उपयोग करें मस्तिष्क के लिए। ये मानसिक क्षमताओं को बढ़ाने के साथ ही अनिद्रा, स्मरण शक्ति, पागलपन, अल्जाइमर रोग और अन्य मस्तिष्क संबंधी बीमारियों के लिए फ़ायदेमंद है। च्यवनप्राश दिमाग को तेज करता है और स्मरण शक्ति बढ़ाता है। ये मस्तिष्क के कार्य को और भी बेहतर बनाने में मदद करता है। च्यवनप्राश के लाभ हैं पाचन तंत्र के लिए उपयोगी। च्यवनप्राश पाचन शक्ति में सुधार करता है। ये आमाशय, आंतों, जिगर आदि अंगों को शक्ति प्रदान करता है और उनका पोषण करता है। ये कब्ज़ के लिए भी उपयोगी होता है। यह आंतों को भी मजबूत करता है। पेट के कैंसर के खतरे को कम करता है च्यवनप्राश। च्यवनप्राश खाने के फ़ायदे। च्यवनप्राश कफ के लिए संक्रमणों पर प्रतिबंध लगाता है, सर्दी जुकाम को होने से रोकता है, खांसी को ठीक करता है, फेफड़ों को बल देकर फेफड़ों के कार्य में सुधार लाता है। जो लोग सांस के रोगों या दमे से परेशान हैं, ये उनके लिए भी उत्तम है। च्यवनप्राश में पाए जाने वाला आंवला शरीर के प्रतिरक्षा प्रणाली यानी इम्यूनिटी सिस्टम को तो मजबूत करता ही है, साथ ही बार बार होने वाले ज़ुकाम या एलर्जी से भी छुटकारा दिलाता है। जो लोग बार बार ज़ुकाम से पीड़ित रहते हैं,
खासकर सर्दी में उनके लिए च्यवनप्राश एक वरदान है। तो ये वीडियो उन तक ज़रूर पहुंचाई जाना चाहिए। च्यवनप्राश रखे त्वचा को चमकदार। च्यवनप्राश पोषक तत्वों और विटामिन सी से पूर्ण होने की जगह से त्वचा को निखारता है और चमकदार बनाता है। इसके रोज सेवन से साफ और चमकदार त्वचा प्राप्त होती है। चलिए अब जानते हैं च्यवनप्राश की खुराक कितनी लेना है। च्यवनप्राश की खुराक व्यक्ति के पचाने की क्षमता पर निर्भर करती है। च्यवनप्राश की सामान्य औषधीय मात्रा व खुराक इस प्रकार है। 1 साल की उम्र के बच्चे को च्यवनप्राश का सेवन नहीं करना चाहिए, लेकिन स्तनपान कराने वाली माताओं के द्वारा इसके सेवन से बच्चे और माता दोनों को लाभ होगा। 1 से 5 साल की उम्र के बच्चों को 2.5 से 5 ग्राम यानी आधा चम्मच दिया जा सकता है। 6 से 12 साल की उम्र के बच्चों को 5 या फिर 7.5 ग्राम तक च्यवनप्राश दिया जाता है, यानी लगभग 1 चम्मच। 12 साल से ज़्यादा उम्र के बच्चों को 5 या फिर 15 ग्राम यानी दिन में 1 से 2 चम्मच दिए जा सकते हैं। गर्भवती महिलाओं को च्यवनप्राश का आधा चम्मच भी काफ़ी होता है, पर गर्भावस्था के दिनों में 2 चम्मच से ज़्यादा च्यवनप्राश लाभकारी नहीं माना जाता। च्यवनप्राश खाने का समय। च्यवनप्राश खाने का उचित समय सुबह खाली पेट होता है। सामान्य रूप से च्यवनप्राश एक बार ही लेना पर्याप्त है। स्वास्थ्य अनुसार इसे दिन में 2 बार भी लिया जा सकता है। वैसे तो च्यवनप्राश हर मौसम में सेहत के लिए लाभकारी होता है, पर सर्दियों के मौसम में इसका सेवन स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फायदेमंद माना जाता है, क्योंकि ये सर्दियों में ठंडी हवा के कारण होने वाली सर्दी जुकाम की रोकथाम के लिए बहुत ही अच्छी औषधि है और आप जीवन भर के लिए इसका सेवन कर सकते हैं। खट्टी और मसालेदार वस्तुओं का सेवन च्यवनप्राश खाने के आधे घंटे बाद ही करें, क्योंकि मसालेदार खाना जड़ी बूटियों के प्रभाव को कम कर देता है। च्यवनप्राश की पहचान। च्यवनप्राश को कैसे पहचानें कि ये सही है या नहीं। सही च्यवनप्राश को पहचानना बहुत ही ज़रूरी है और इसे पहचानने के भी कई तरीके हैं। उनमें से कुछ इस प्रकार हैं। सही च्यवनप्राश में दालचीनी, इलायची और पिप्पली की खुशबू आती है। आमतौर पर च्यवनप्राश का स्वाद हल्का खट्टा होता है। इसमें दालचीनी और पिप्पली का स्वाद और मीठा कम होता है। च्यवनप्राश को पानी के साथ भी जांचा जा सकता है। आप च्यवनप्राश के कुछ भाग को पानी में डालें। अगर च्यवनप्राश डूब जाता है तो ये सही है, और अगर नहीं डूबता है और उसके कुछ भाग पानी में तैरते रहते हैं तो च्यवनप्राश को सही से पकाया नहीं गया है। च्यवनप्राश के नुकसान भी होते हैं, तो चलिए जानते हैं। हालांकि च्यवनप्राश से कई गंभीर दुष्प्रभाव नहीं होते, पर कुछ लोगों के अनुभव के आधार पर यहाँ कुछ दुष्प्रभावों के बारे में बताया जा रहा है। कुछ लोगों को अधिक मात्रा में च्यवनप्राश सही से नहीं पचता है। ऐसे लोगों को च्यवनप्राश का कम मात्रा में सेवन करना चाहिए। इसके उपयोग से कुछ लोगों को दस्त लग जाते हैं। जो लोग च्यवनप्राश दूध के साथ लेते हैं उनको अपच या गैस आदि पेट की समस्या हो सकती हैं। ऐसा देखा गया है कि च्यवनप्राश के ज़्यादातर साइड इफ़ेक्ट्स तब सामने आते हैं जब च्यवनप्राश का सेवन दूध के साथ किया जाता है। ऐसी हालत में च्यवनप्राश का सेवन दूध के साथ करना छोड़ देना चाहिए। कुछ लोगों को पेट में जलन रहती है। ऐसा नहीं है कि इसका मुख्य कारण च्यवनप्राश है, बल्कि ज़्यादातर वह पहले से ही इस तकलीफ़ से पीड़ित रहते हैं। ऐसे लोगों को च्यवनप्राश सेवन के आधे घंटे बाद दूध लेना चाहिए। च्यवनप्राश में चीनी की भी कुछ मात्रा होती है, तो मधुमेह से पीड़ित यानी जिन लोगों को शुगर है, डायबिटीज़ लोगों को या तो इसका सेवन नहीं करना चाहिए या फिर इसके सेवन से पहले डॉक्टर से एक बार सलाह ले लेनी चाहिए। डायबिटीज़ इसका इनमें प्रयोग हितकारी नहीं माना गया है।